अध जल गगरी छलकत जाए। जी हाँ, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से कहावतों के संसार में। और आज की कहावत जो है वो है अध जल गगरी छलकत जाए। मतलब अगर आधा भरा हुआ घड़ा आप सर पे उठा के चलते हैं तो एज़ कम्पेयर टू भरे हुए घड़े के आधा भरा हुआ ज़्यादा अच्छा लगता है। उसी प्रकार किसी व्यक्ति के लिए कहा गया जिसे कम ज्ञान होता है लेकिन वो हमेशा ज़्यादा ज्ञान बाँटता रहता है। लेकिन जिसे ज़्यादा ज्ञान होता है वो उतना नहीं बाँटता है। तो एक और कहावत है जो नीचे फ्लैश हो रही है, आप कमेंट बॉक्स में उसका आंसर देना है।